अस्सलाम वालेकुम। आज है इंदौर में डे 2। तो मैं आ गया हूँ चिड़ियाघर। तो सबसे पहले हमें दिख गई लोमड़ी, जो कि सोई हुई थी। इसके बाद हमें दिख गई छिपकली, जो मुंह फेर के सोई हुई थी। फिर देखिए ये रंगीली मुर्गी। उसके बाद में ये चिनाई मुर्गी। ये कौन सा जानवर है मुझे समझ में नहीं आ रहा, कमेंट में बता देना। फिर दिख गया बारहसिंगा। उसके बाद में दिख गया क्रोकोडाइल, ये भी सोया हुआ है। फिर थोड़ा ही आगे बढ़ते हमें दिख गई ये सियार है कि लोमड़ी, ये समझ नहीं आ रहा। फिर दिखा ये भालू। उसके बाद में हमें दिख गया ये हाथी, जो कि डांस कर रहा था। इसका भी नाम कमेंट में बताना। पार्ट 2 मिस मत करना, आपको जंगल का राजा बताता हूँ। चलो बाय।